हेलो दोस्तों, हम देखेंगे कि आप अपने मोबाइल में अपने पसंद के अनुसार रिंगटोन कैसे सेट कर सकते हैं। इसके लिए आपको सिंपली अपने मोबाइल के सेटिंग को ओपन कर लेना है। फिर उसमें साउंड एंड वाइब्रेशन में क्लिक करना है। तो वहाँ थोड़ा स्क्रॉल करने पर फोन रिंगटोन लिखा दिखेगा, जिस पर क्लिक करना है। तो हमारे पास कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर सामने आएगा, जिसमें आपको कस्टम रिंगटोन लिखा दिखेगा और उसके नीचे सिस्टम रिंगटोन लिखा दिखेगा। देखिए सिस्टम रिंगटोन हमारे पास कितने सारे हैं, आप इसमें से भी चूज कर सकते हैं।